ओके सो आज के एक्सपेरिमेंट के लिए हमारे पास है कॉकब्रैंड का ये बड़ा वाला चक्री और साथ में कॉकब्रैंड का अनार बम। तो इसे हम इसके ऊपर फिट करने वाले हैं और फिर चला के देखते हैं क्या होता है ऐसे। तो मैं इसे फिट करके फिर आपको दिखाता हूँ कैसा लगता है ये। सो हमारा चक्री भी रेडी है। मैंने इसके ऊपर अनार बम फिक्स कर दिया है और अभी हम इसको टेस्ट करने जा रहे हैं। हट जाओ दूर।